घोंसले के भीतर दो नन्हे गौरैया के बच्चे गोलू और मोलू अपनी पतली सी चोंच से चींची करते हुए रो रहे थे। मम्मा, भूख लगी है, पेट में कुछ भी नहीं है, कुछ तो ला दो ना माँ। माँ गौरैया सुनीता की आंखें भर आईं। वो मन ही मन बोली, हे भगवान, ये कैसी घड़ी है। बाहर तूफानी बारिश है, आसमान गड़गड़ा रहा है, लेकिन बच्चों का रोना मैं कैसे सह लूं? भीग जाऊंगी, टूट जाऊंगी, गिर भी सकती हूँ, पर इनको भूखा नहीं देख सकती। उसने बच्चों को समझाया। गोलू, मोलू, ध्यान रखना, मैं जब तक न लौटूं, घोंसले से बाहर मत देखना और बाहर निकलना तो बिल्कुल भी नहीं, चाहे जितनी आवाजें आए, चाहे बिजली चमके। इतना कहकर सुनीता चोंच में भोजन ढूंढने के लिए उड़ चली। पहली बारिश का अनुभव। गोलू और मोलू पहली बार इस तरह की मूसलाधार बारिश देख रहे थे। गोलू गर्दन बाहर निकालकर बोला, अरे मोलू, ऊपर से ये टपकटपक क्या गिर रहा है? कोई आसमान में रो रहा है क्या? मोलू कांपते हुए कोने में दुबक गया। नालायक, ये आसमान बरस रहा है, इसे बारिश कहते हैं। पर ये आवाज कितनी डरावनी है ना, और इतना पानी कहां से आता है? तभी बिजली कड़कती है और घोंसला रोशनी से भर जाता है। मोलू डरकर बोला, देख मत गोलू, मम्मा ने कहा था कि बिजली चमकी तो सब भस्म हो जाएगा। दोनों बच्चे भीगने लगे। डर और भूख उन्हें और कमजोर कर रहे थे। उधर सुनीता को कुछ सूखे चावल के दाने मिले। उसने अपनी नन्ही टांगों से पकड़ लिया और बारिश में उड़ पड़ी। बारिश इतनी तेज थी कि उसे बार बार किसी डाल पर रुकना पड़ रहा था। तभी सामने आया उसका दोस्त काका कौआ। काका बोला, बहन, इतनी बारिश में कहाँ जा रही है? बच्चों का ख्याल है ना? सुनीता रो पड़ी। काका, पर मैं क्या करूं? बच्चे भूखे हैं, अकेले हैं, मैं न जाऊं तो भूख से तड़प जाएंगे। काका गंभीर स्वर में बोला, कल ही मैंने देखा, एक लोमड़ी ने गिलहरी के बच्चों पर हमला कर दिया। बरसात में शिकारी और भूख दोनों साथ आते हैं, तू सतर्क रह बहन। सुनीता के दिल में और भी भय बैठ गया। जैसे ही वह अपने घोंसले के करीब पहुंची, अचानक दो काले बगुले सामने आ खड़े हुए। ओए देखो, आज तो हमारी किस्मत खुल गई, बारिश में भी गर्मा गर्म गौरैया मिल गई। सुनीता घबरा गई। हे भगवान, ये तो मैं बच नहीं पाऊंगी, पर बच्चों के पास पहुंचना जरूरी है। तभी उसके मन में एक विचार आया। वो बोली, सुनो, तुम दोनों मुझे खाना चाहते हो, ठीक है, लेकिन मुझे वही खा सकता है जो सबसे बड़ा शिकारी है। कौन है तुम्हें से असली बहादुर? साबित करो। दोनों बगुले एक दूसरे पर टूट पड़े। मैं बड़ा हूँ। नहीं, मैं तुझसे ताकतवर हूँ। लड़ते लड़ते वे दोनों गिर पड़े और बेहोश हो गए। सुनीता ने मौके का फायदा उठाया और तुरंत घोंसले की ओर उड़ चली। घोंसले पर लौटकर उसने दाने बच्चों को दिए। दोनों ने भूख मिटाई।